राजधानी लखनऊ में अजीबोगरीब मामला आया सामने। एक परिवार ने घर की दीवार से आवाज आने का किया दावा। मडियाव के पलटन क्षेत्र में रहने वाले परिवार ने दीवार से आवाज आने का किया दावा। पिछले 12 दिनों से घर की दीवारों से आती हैं आवाजें। परेशान होकर परिवार ने थाने पर दी तहरीर। सूचना मिलने के बाद पुलिस महकमे में मचा हड़कंप। मौके पर लखनऊ जॉइंट कमिश्नर नीलाब्दा चौधरी के साथ 3 एसीपी व भारी पुलिस बल पहुंचा। मौके पर वकार हुसैन की रिपोर्ट। जी आरती सिंह। आरती में किस तरह की कैसी आवाज़ें आ रही हैं? आपने पुलिस से कंप्लेंट की है, पुलिस भी यहाँ पहुँची है? जी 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 एक्चुअली ये मेरा ससुराल है जहाँ मैं 12 सालों से रह रही हूँ। और ये मेरे सास ससुर ने ये मकान बनवाया है, किसी बिल्डर से ख़रीदा नहीं है। ये मकान बनवाया है पिछले 30 सालों से। यानी 30 साल और यानी मैं 12 साल के एक्सपीरियंस में ऐसी कभी कोई घटना, कभी कोई आवाज़ें, ऐसा कुछ भी एक्सपीरियंस नहीं हुआ है। लेकिन पिछले 10 या 12 दिनों से हमारे जो मेरी माता जी का जो बेडरूम है उसकी पिछली दीवारों से बहुत ही भयंकर आवाज़ें आती हैं, बहुत तेज़, इतनी तेज़ कि मतलब कि पूरा बाहर तक उसकी आवाज़ सुनाई देती हैं। और वो मतलब किसी भी एक नॉर्मल इंसान को वो डिप्रेशन कर दे। लेकिन मेरे साथ तो मेरी 8 साल की बेटी और 80 साल की मेरी माँ रहती हैं। अगर वो मतलब उन फिज़िकली मेंटली मतलब वो इतने ज़्यादा टूट चुके हैं इस चीज़ से। और वो स्टार्टिंग में भी ये वो हुआ, मैंने पहले 100 डायल किया, फिर पुलिस आई, पुलिस ने भी ये चीज़ें नोट देखी। जो सिपाही आए थे उन्होंने भी आवाज़ें सुनी, बट वही है कि बगल में गए कि अच्छा हाँ वो न्यूज़ पोर्टल का ऑफिस है, देखा वो ताला लगा हुआ है, हाँ वो ठीक है। बट हमारे जस्ट उसी रूम के जस्ट बगल में ही जो ऑफिस है, पर्टिकुलर एक जगह, बस वहीं से, ये नहीं कि पूरे घर में आवाज़ें गूंजती हैं जैसा कि यहाँ बता रहे हैं पूरे घर में आवाज़ें गूंजती हैं। आवाज़ पूरे घर में कोई आवाज़ नहीं आती है, पर्टिकुलर एक बेडरूम, मम्मी का बेडरूम के दीवार के जस्ट साइड में उसी से आवाज़ें आती हैं। ये किस टाइम आती है? मतलब ये 24 आवर्स में कभी भी, कोई एक टाइम नहीं है कि दैट से हाँ 7 बजे आ रही, 6 बजे आ रही, 5 बजे आ रही है, वो पूरे दिन में कभी भी। स्टार्टिंग में तो हम लोगों ने इस चीज़ पर ध्यान नहीं दिया था क्योंकि घर में मेरी सासू माँ, मेरी बेटी वो रहते हैं, हम लोग तो बाहर जाते हैं, तो वो लोग बताते थे दिन में आवाज़ें आ रही हैं। मैंने कहा माइंड नहीं किया था, बेटा रहने दो, शायद बगल में कुछ काम चल रहा होगा ये। लेकिन वो आवाज़ें धीरे धीरे उसने कहा नहीं मम्मी बहुत तेज़ आती हैं। मैंने उसको डांट दिया, रहने दो, ऐसा मत बोलो कि बहुत तेज़ आती, इतना तुम इतना बढ़ा चढ़ा के ना कहो। लेकिन एक दिन मैं जैसे ऑफिस से मैंने गाड़ी स्कूटी बाहर खड़ी की, बहुत तेज़, जैसे जस्ट लाइक अ मशीनरी, हैवी मशीनरी की आवाज़ें हैं। इतनी तेज़ आवाज़ें आ रही थी कि मैंने स्कूटी मेरी खड़ी करने की बजाय मेरी डिसबैलेंस होकर गिर गई। मुझे लगा अंदर ये हो क्या रहा है। मैं तुरंत आई भाग के अंदर, में जैसे ही गई तो तब मैंने देखा कि हाँ ये तो मम्मी के ही बेडरूम के पर्टिकुलर उसी में से इतनी तेज़ आवाज़ें आ रही हैं। कोई साजिश तो नहीं लग रही कि कोई साजिश की जा रही है? कोई विवाद तो नहीं प्रॉपर्टी को लेके? कोई प्रॉपर्टी को लेके कोई विवाद नहीं, किस चीज़ का विवाद मतलब कि। लेकिन अब मुझे नहीं पता साजिश की जा रही है कि क्या किया जा रहा है। बस मुझे इतना पता है कि आवाज़ें आ रही हैं, वो आवाज़ें बंद होनी चाहिए। आप लोग यानी सो नहीं पाए कितने दिनों से? पिछले 12 दिनों से नहीं सो पा रही हूँ। अच्छा, खाना पीना। पुलिस टीम इसको किस नज़रिए से ले रही है? पुलिस टीम अभी भी करके गए हैं। बहुत स्टार्टिंग में तो जब आए थे तो यहाँ सभी लोगों ने ये बता दिया कि जस्ट ये बगल वाला जो हमारा मकान है वो बता दिया किसी दरोगा का है। वहाँ पर समथिंग कुछ साल पहले कुछ लोग मर गए थे, एक लेडी आत्महत्या, उसकी आत्महत्या, ये सब चीज़ें, वो भी 21st सेंचुरी में अगर कोई इस तरह की बातें करता है क्यों वो हो। लेकिन हमने बताया कि भैया हम लोग नए नहीं हैं, मेरे सास ससुर 30 सालों से रह रहे हैं, मुझे 12 साल हो गया है इस घर में रहते हुए। और क्या शिकायत मिली, आप लोग यहाँ पहुँचे हैं? देखिए, हम लोग को कई दिनों से जो घर में रहने वाले इन लोगों ने शिकायत ये किया था कि इनके दीवार से, किसी एक पर्टिकुलर दीवार से आवाज़ आ रही है और उसकी स्रोत जो उनको पता नहीं चल पा रहा है और काफ़ी वो लोग परेशान हैं, बुज़ुर्ग लोग घर पे रहते हैं। उसी के अंतर्गत हम लोग आए थे यहाँ पे, एक बार देखा गया। हम लोग के सामने कोई आवाज़ हम लोग ने नहीं सुनी। सुबह से हम लोग के यहाँ महिला पुलिस कर्मचारी तैनात, उन्हें भी कोई आवाज़ नहीं सुना है। और हम लोग देख रहे हैं पीछे के जो घर है उसको भी जांच पड़ताल करेंगे। अन्य कोई व्यक्ति किसी अन्य मोटिव से या कोई भी व्यक्ति किसी भी अन्य मोटिव से ऐसा कुछ कर रहा हो उस पर भी हम लोग अपना नज़र गड़ाए रखें। तो क्या सब कोई साजिश हो सकती है क्या? किसी भी चीज़ से इनकार नहीं करते। अभी तो प्रारंभिक हम लोग देखे हैं घटनास्थल, फिर उसके बाद देखेंगे आगे, हम लोग और जाँच पड़ताल करेंगे। थैंक यू सर।